का सादर अभिवादन। आज हम एक ऐसे औषधीय पौधे के पास खड़े हैं कि जिसका उपयोग हजारों वर्ष से दवाओं के रूप में, औषधियों के रूप में होता रहा। इस पौधे को हिंदी में सेहुण के नाम से, थूहर के नाम से, स्नोही के नाम से जाना जाता है। इसका वैज्ञानिक नाम यूफोर्बिया नेरिफोलिया। यह तमाम औषधियों में प्रयोग किया जाता है। आज इसके कुछ प्रमुख बिंदुओं पर हम प्रकाश डालेंगे, जिसका प्रयोग करके आप बीमारियों से बच सकते हैं। आप किसी भी औषधि के रूप में प्रयोग में लेने से पहले आप आयुर्वेद विशेषज्ञ की भी सलाह लीजिए, उनसे समझिए कि कैसे इसको लेना है। हालांकि इसके बारे में सारी सामान्य जानकारी हम आपको देंगे। वैद्यकीय रूप में भी, परंपरागत रूप में भी इसका प्रयोग लोग तमाम बीमारियों के लिए करते रहे हैं। उसमें हम प्रमुख बीमारियों में कैसे प्रयोग किया जाता है उसके बारे में आपको बताएंगे। आइए पहले पौधे से आपका परिचय करवाते हैं। ये है सेहुण का पौधा। ये है सेहुण का पौधा। ये पौधा 1 से 2 मीटर, यानी यह पौधा जब और विकसित होगा तो ये ऊंचाई इसकी इतनी ऊंची हो सकती है। हम चाहेंगे कि आप नज़दीक से इसको थोड़ा सा दिखाइए। ये पौधे का जड़ होता है। इसी के जड़ में ये छोटे छोटे कांटे होते हैं। ये कांटे ज्यों-ज्यों पौधा बड़ा होता जाएगा, ये कांटे बड़े होते जाएंगे और इसी तरह से इसकी ब्रांचिंग निकलती रहती है। ये जो ब्रांच निकली है, जो नई ब्रांच निकल रही है, ये सब ब्रांच बढ़ के बहुत मोटी हो जाती है। उसके बाद वहाँ भी जब ये ब्रांच मोटी हो जाएगी तो उसमें भी इसी तरह से कांटेदार तने आपको दिखाई देंगे। ये इसके पत्ते ऐसे होते हैं। इसको प्रमुख रूप से सांस की बीमारियों में, फेफड़े से संबंधित, कफ से संबंधित बीमारियों में प्रयोग किया जाता है। इसका प्रयोग बवासीर में होता है। इसका प्रयोग सर के बाल झड़ने में, गंजेपन में इसका प्रयोग होता है। इसका प्रयोग पेट में जब बहुत ज़्यादा पानी भर जाता है, लीवर बड़ा हो जाता है, जलोदर हो जाता है, एसाइटिस हो जाता है, तो उसमें भी इसका प्रयोग शरीर के पानी को निकालने के लिए होता है। और तमाम बहुत ही सारे प्रयोग हैं। हमने पहले कहा ना कि वैद्यकीय रूप में भी और परंपरागत रूप में भी भारत के गांवों में तमाम लोग इसका प्रयोग भिन्न भिन्न बीमारियों में करते हैं। हम कुछ बीमारियों में कैसे प्रयोग किया जाता है इसको आपको बता रहे हैं। आइए हम फेफड़े की बीमारी से शुरू करते हैं। तमाम लोगों को, खासकर बच्चों को, कफ की समस्या, गले में घरघराहट, इस तरह की समस्या होती है। इस तरह की समस्या में इसके अगर बच्चे को प्रयोग करना है तो आप इस तरह से एक पत्ते को ले लीजिए या 2 पत्तों को ले लीजिए। इन पत्तों को लेने के बाद इसको तवे पर हल्का सा गर्म करिए। गर्म करने के बाद इस पत्ते को मसल के इसका रस निकालिए। उस रस में बहुत सूक्ष्म मात्रा में सेंधा नमक मिला दीजिए। सेंधा नमक मिलाने के बाद वही रस जो लगभग 3 से 4 बूंद, 5 बूंद होगा, वही रस बच्चे को आप 5 से 10 बूंद पिला दीजिए। निश्चित रूप से आपको आराम होगा। ये स्वानुभूत नुस्खा है। हमने खुद अपने घर में छोटे बच्चे पर इसका प्रयोग किया था। कई जगह उसकी दवा करवाने के बाद जब कहीं से नहीं आराम हुआ तो एक सामान्य व्यक्ति की सलाह के आधार पर कि अगर इसका प्रयोग इस तरह से किया जाता है तो आपको बहुत लाभ होगा
और हमने वह प्रयोग किया। तमाम अंग्रेजी दवाओं के प्रयोग के बाद बच्चे को आराम नहीं हुआ था। इस प्रयोग के बाद बच्चे को आराम हुआ, तो हमने सोचा कि इसको साझा करने की ज़रूरत है। फिर हमने आयुर्वेद की किताबों में आयुर्वेद विशेषज्ञों से भी इस विषय में बात किया, तो तमाम जानकारियाँ बाहर निकल के आईं। तो उन सारी जानकारियों को संकलित करने के बाद हमने यह महसूस किया कि इस जानकारी को आपसे साझा किया जाए। पुनः मैं कह रहा हूँ कि हालांकि आपको अगर औषधि के रूप में किसी बीमारी को दूर करने के रूप लिए इसका प्रयोग करना है, तो निश्चित रूप से चिकित्सीय सलाह के बाद ही करें। अब बड़े, ये हो गया छोटे बच्चों का। बड़े बच्चों में, बड़े लोगों में, वयस्क को अगर आप फेफड़े से संबंधित, खांसी से संबंधित समस्या में इसको देना चाह रहे हैं, तो आप इस थूहर या सेहुल के ऐसे 4 पत्तों को ले लीजिए। 4 पत्तों पर तवे पर हल्का सा गर्म करें। गर्म करने के बाद उसमें 1 चुटकी सेंधा नमक मिला लीजिए। ये आपकी बूंदें बनेंगी 30 से 40 बूंद, 30 से 40 बूंद, 50 बूंद, यानी ये मान के चलिए कि ये 1 ml से 2 ml के आसपास होगा। हालांकि आयुर्वेद चिकित्सक के रूप में ये 5 से 10 ml लेने की भी सलाह दी जाती है। तो जब आप सलाह लेंगे तब आपको उस समय बताया जाएगा। लेकिन 4-5 पत्तों से जो रस निकलता है, उस रस में 1 चुटकी सेंधा नमक मिला के अगर सुबह शाम दिया जाए, तो निश्चित रूप से फेफड़े और कफ खांसी की समस्या में, गले की खरखराहट में व्यक्ति को आराम मिलेगा। इसमें कोई दो राय नहीं है। ये अनुभूत नुकसान में बताया ना कि बच्चे में प्रयोग किया था। इसी के साथ बवासीर इस समय आम बीमारी होती है। अब ये पौधा तो अभी मुश्किल से 6-7 महीने का है। बवासीर में आप इसके प्रौढ़ पत्तों को लीजिए, पत्तों का रस निकालिए और उसको हल्दी के चूर्ण में, हल्दी पाउडर ना लीजिएगा, बाजार से ना खरीदिएगा, इसके रस को हल्दी के चूर्ण में मिलाकर अगर आप बवासीर मस्से पर, गांठ पर रखते हैं, तो गांठ समाप्त हो जाएगी। एक प्रयोग और है कि इसके दूध, जैसे तमाम जगहों पर ऐसे जो है ऐसे छोटी छोटी गांठें बन जाती हैं शरीर पर, वाल्स कहते हैं उसको, जो है ऐसे ऐसे मान लिया छोटा छोटा सख्त चमड़ा हो जाता है, गांठ बन जाती है और ऐसे वाल्ट कहते हैं, जो है ऐसे हो जाता है स्किन पर कभी कभी। तो उसको भी काटने के लिए आप इसके दूध को अगर वहाँ लगाते हैं, तो निश्चित रूप से कट के गिर जाता है। कंजेपन की समस्या में बाल आपके झड़ रहे हों, तो इसके रस को आप सरसों के तेल में समभाग में मिला के अगर सर पर लगाते हैं, तो भी आपको लाभ है। यह इसका दूध तीव्र विरेचक, यानी जो है ये हाईली परगेटिव होता है। अब हाईली परगेटिव है, तो इसको लिया कैसे जाए? तमाम लोगों को एसाइटिस हो जाता है, तमाम लोगों को लीवर की परेशानी में पेट में सूजन हो जाता है, तमाम लोगों के पेट में फ्लूइड हो जाता है, वो फ्लूइड बढ़ के जो है पूरे शरीर में सूजन हो जाता है। इन परिस्थितियों में यह एक अति कारगर औषधि के रूप में देखा गया है। इसको तमाम वैद्य पहले एसाइटिस में इसका प्रयोग करते थे। यह हमने बताया, यह तीव्र विरेचक होता है। इसका प्रयोग कैसे करें? आप 3 साल पुराने पेड़, जो 3-4 साल हमने बताया ये पौधा है, ये जब बड़ा हो जाता है तो लगभग इतनी ऊंचाई, इससे थोड़ी सी ऊंचाई लगभग 2 मीटर तक हो जाता है और इस तरह की ब्रांचेज उसमें
मोटी मोटी ब्रांचेज रहती हैं, नीचे जड़ रहता है। तो लगभग 3 साल पुराने पेड़ से आप चीरा लगा के इसके दूध को निकालिए और उसके दूध में काली मिर्च के दानों को भिगो दीजिए। काली मिर्च के दानों को भिगोने के बाद उसको आप निकाल लीजिए, छाए में सुखा लीजिए। जब भी आपको विरेचन की ज़रूरत पड़े तो आप 2 से 3 दाने काली मिर्च का प्रयोग कर लीजिए। 2 से, और जब आपका पेट साफ हो जाए, जब पर्याप्त मात्रा में जल शरीर से बाहर निकल जाए, तो आप इस प्रक्रिया को बंद कर दें। हमने कहा है कि यह तीव्र विरेचन, इसको प्रयोग में जरा सी असावधानी आपको नुकसान पहुंचा सकती है। और विरेचन की जो प्रक्रियाएं हैं, आप एक छोटी हरड़ को पुनः इसके दूध में भिगो लीजिए, इसके फिर छाए में सुखा लीजिए। जब भी आपको विरेचन की ज़रूरत पड़े, एक हरड़ बहुत ही पर्याप्त मात्रा में रहेगा। औषधि के रूप में अगर आप एसाइटिस में जलोदर में ले रहे हैं, तो जब तक आपके पेट से संपूर्ण मात्रा में जल निकल नहीं जाता है, सूजन कम नहीं हो जाता है, तब तक आप ले सकते हैं। ये है कि अपना खान पान इस तरह से व्यवस्थित रखिए, इस तरह से वाटर एंड फ्लूइड इनटेक आपका होना चाहिए कि आपके शरीर में कोई अन्य परेशानी ना हो। तो अब औषधि के रूप में इसके पत्तों का प्रयोग होता है, इसके तने का प्रयोग होता है, इसके दूध का प्रयोग होता है, इसके जड़ का प्रयोग होता है। भिन्न भिन्न यह अकेले भी और एक से ज़्यादा औषधियों के साथ इसका मिश्रण भी होता है। वह उपयोगी है। जैसे मान लिया गठिया, गांठ में दर्द हो, गांठ के दर्द में भी इसके पत्ते को हल्का सा गर्म करके मदार के पत्तों के साथ बांधने से जो है, या पुटल्स बना के सेकाई करने से गठिया दर्द में भी आराम होता है। इस तरह से यह इतना उपयोगी पौधा है कि तमाम, आप सोराइसिस से बहुत रोगी होते हैं, ल्यूकोडर्मा के बहुत रोगी होते हैं, उसमें इफेक्टिव पार्ट हल्दी के चूर्ण के साथ इसके दूध का अगर लगाया जाए ल्यूकोडर्मा के जगह पर या सोराइसिस वाले जगह पर, तो वहाँ भी लाभ होता है, रस का भी लाभ होता है। तो प्रमुख रूप से फेफड़े वाला, खांसी वाला, बच्चों वाला तो स्वानुभूत है, हमारे परिवार में ही हुआ था, उसके बारे में आप बताया। सेहूं का प्रयोग आप फेफड़े से संबंधित, बवासीर से संबंधित, गंजेपन में, जलोदर में, एसाइटिस में, इस तरह से तमाम जगहों पर कर सकते हैं। चिकित्सीय प्रयोग से पहले आप चिकित्सक की सलाह लें। किसी भी चीज़ को औषधि के रूप में लेने से पहले आपको एक बार जरूर चिकित्सक से संपर्क करना चाहिए। और इसको एक चीज़ और हम आपको बता दें कि आध्यात्मिक दृष्टि से, वास्तुशास्त्र के अनुसार, तमाम लोग पूछते हैं कि जब ये इतना उपयोगी है तो इसको घर के अंदर लगाना चाहिए कि नहीं लगाना चाहिए। तो हमारी सलाह यह है कि वास्तुशास्त्र किसी भी कांटेदार पौधे को घर के अंदर लगाने की सलाह नहीं देता है। तो इसको आप खेत खलिहान या घर के बाहर लगाइए, जहाँ आपके निकलने पर, आपके बैठने पर यह पौधा आपके सामने ना पड़े। अगर आपको इससे संबंधित अगर कोई सवाल आपके मन में उठता है, योग से संबंधित सवाल उठता है, तो आप हमारे चैनल पर प्रश्न पूछ सकते हैं। हम स्वयं और आयुर्वेद विशेषज्ञों से सलाह लेकर आपको बेहतर से बेहतर जानकारी देने की कोशिश करेंगे। आपका दिन शुभ हो।
अगर हमारी ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। सब्सक्राइब करिए। राष्ट्रीय जीवन यूट्यूब चैनल आपको बहुत